नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषभ और स्वागत है आप सभी का बाइक गून के एक और नए और एक्साइटिंग वीडियो में। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हीरो माइस्ट्रो 125 के बारे में पूछे जाने वाले 10 मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चंस के बारे में। चाहे वो इस स्कूटर की प्राइस से रिलेटेड हो, माइलेज से रिलेटेड हो या फिर रिलेटेड हो इसको भैया कलर से। तो चलो फटाफट से बिना किसी देरी के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन, हाँ, और क्वेश्चन मैं शुरू करूं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कंपनी ने जो इस स्कूटर को दो वेरिएंट्स में लॉन्च किया। एक तो आपको कार्बोरेटर में मिल जाएगा, दूसरा जो आपको फ्यूल इंजेक्शन में मिल जाएगा। और जहां तक मेरी नॉलेज है, ये जो इंडिया में पहला स्कूटर होगा जिसके अंदर की फ्यूल इंजेक्शन की टेक्नोलॉजी दी गई है। ये काफी अच्छी बात होने वाली है कि हाँ, मतलब जिसके अंदर फ्यूल इंजेक्शन आपको मिलेगा, जो कि अब तक जो आपको बाइक्स वगैरह में देखने को मिलता था, तो वो अब आपको स्कूटर के अंदर भी देखने को मिल रहा है। तो काफी अच्छी बात है कि टेक्नोलॉजी जो कैसे धीरे धीरे आगे बढ़ती जा रही है। तो चलो फटाफट से बिना किसी देरी के अपने क्वेश्चंस की सीरीज को जो है शुरू किया जाए। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है कि इस स्कूटर की, अब बाइक की आदत है ना, स्कूटर की वीडियोस में ऐसी होता है, स्कूटर की जो पावर है वो कितनी है। तो मैं आपको बता दूं कि इस स्कूटर के अंदर आपको जो है 125 सीसी का इंजन मिल जाता है, जो कि आपको 8.7 bhp की पावर और 10.2 Nm की टॉर्क देता है कार्बोरेटर वर्जन में। जबकि अगर आप लेते हैं फ्यूल इंजेक्शन वाला तो आपको जो है लगभग 9.1 bhp की पावर जो है मिल जाती है। तो बिल्कुल फ्यूल इंजेक्शन की वजह से आपको जो थोड़ी बहुत पावर जो है एक्स्ट्रा मिल जाती है। इसके अलावा जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये है कि क्या इस स्कूटर के अंदर आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं। तो बिल्कुल ये जो स्कूटर है आपको दो वेरिएंट्स में मिल रहा है। एक तो अपना जो है ड्रम के साथ आप चाहे तो वो ले सकते हैं, या तो आप जो है डिस्क वाला वेरिएंट ले सकते हैं। अगर आप लेते हैं ड्रम वाला वेरिएंट तो आपको फ्रंट और रियर दोनों में जो है 13 सेंटीमीटर के ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। जबकि अगर आप लेते हैं डिस्क वाला वेरिएंट तो आपको जो है फ्रंट में 19 सेंटीमीटर का डिस्क ब्रेक मिलेगा और रियर में जो आपको 13 सेंटीमीटर का ड्रम ब्रेक मिलेगा। तो काफी ठीक है। अगर आप जो है मतलब आपके पास डिस्क ब्रेक का ऑप्शन भी अवेलेबल है, आप चाहे तो डिस्क ले। अगर आपको जो है डिस्क में आप उतने ज्यादा कंफर्टेबल नहीं हो पाते हैं तो आप जो है ड्रम ब्रेक पे आ सकते हैं। और इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि इस स्कूटर की जो टायर साइज है वो कितना है। तो इस स्कूटर के फ्रंट में जो आपको मिल जाता है 9 सेंटीमीटर चौड़ा और 8.1 सेंटीमीटर मोटा टायर, और रियर में आपको मिल जाता है 9 सेंटीमीटर चौड़ा और 9 ही सेंटीमीटर मोटा टायर। इसके अलावा दोस्तों जो चौथा क्वेश्चन है वो ये है कि इस स्कूटर की जो व्हील साइज है वो कितनी है। तो मैं आपको बता दूं कि इस स्कूटर के फ्रंट में जो आपको 12 इंच के व्हील मिल जाएंगे, जबकि रियर में आपको जो है 10 इंच का व्हील मिल जाता है। जो पांचवा क्वेश्चन है वो ये है कि इस स्कूटर के अंदर ग्राउंड क्लियरेंस आपको कितना मिलता है। तो मैं आपको बता दूं कि इस स्कूटर के अंदर आपको जो है 15.5 सेंटीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि काफी ठीक है। हालांकि थोड़ा सा कम है, अब आप बाइक वगैरह से कंपेयर करोगे तो आपको कम ही लगेगा, लेकिन 15.5 सेंटीमीटर जो है ठीक है, मतलब स्कूटर के हिसाब से ठीक है। और जो अपना छठा और सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है वो ये है कि इस स्कूटर की जो है माइलेज कितनी है। तो मैं आपको बता दूं कि अभी जो स्कूटर अभी हाल ही में जो लॉन्च हुआ है तो माइलेज जो कुछ कंफर्म नहीं है, पर हाँ इस स्कूटर के अंदर आपको जो है 5 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, जबकि 125 सीसी के हिसाब से और पावर जो 8.7 bhp दे रही है। तो लगभग जो है 40 से 45 जो है कंपनी क्लेम कर रही है कि माइलेज का जो स्कूटर आपको दे सकता है। बाकी एक्चुअल तो आपके ये जो है कुछ दिन रोड पर चलेगी, उसके बाद एक्चुअल माइलेज का जो है पता लग पाएगा। इसके अलावा दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि क्या इस स्कूटर के अंदर आपको डिजिटल स्पीडोमीटर मिलता है। मैं आपको बता दूं कि इस स्कूटर के अंदर आपको जो है डिजिटल स्पीडोमीटर नहीं मिलता, आपको एनालॉग स्पीडोमीटर मिलता है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि ये जो स्कूटर है इसके अंदर आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलते हैं। अब आप देख रहे हो कि जो भी स्कूटर्स वगैरह लॉन्च हो रहे हैं या फिर बाइक्स वगैरह आ रही है उनके अंदर आपको एलईडी हेडलाइट्स पे जो ज्यादा जोर दिया जा रहा है। अब जो बल्ब वगैरह ये सब जो है टेक्नोलॉजी पुरानी होती जा रही है, लेकिन इस स्कूटर के अंदर अभी भी उस पुरानी टेक्नोलॉजी को ही मौजूद जो है रखा गया है, यानी कि आपको जो है हेलोजन बल्ब भी इस स्कूटर के अंदर आपको जो है मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि इस स्कूटर के अंदर आपको जो है कलर्स कौन कौन से अवेलेबल है। तो मैं आपको बता दूं कि स्कूटर आपको जो है मेनली दो कलर्स में ही अवेलेबल, एक हो गया अपना व्हाइट और दूसरा ब्लैक। आपकी मर्जी, आप अपने जो आपका फेवरेट कलर है उसमें ले सकते हैं। बाकी अगर फ्यूचर में कोई नया कलर आता है तो ये देखने वाली बात होगी, हालांकि अभी तो सिर्फ दो ही कलर्स हैं। तो अब बात करते हैं अपने 10वें और आखिरी क्वेश्चन के बारे में, जो कि सबसे ज्यादा हमारे अंदर होता है, क्योंकि एक स्कूटर या बाइक लेते वक्त सबसे मेन चीज होती है बजट। तो इस बाइक के जो प्राइस के बारे में बात करते हो, अगर आप लेते हैं कार्बोरेटर वाला वेरिएंट ड्रम ब्रेक के साथ तो आपको जो है लगभग 58,500 रुपये एक्स शोरूम प्राइस पड़ेगी। जबकि अगर आप लेते हैं कार्बोरेटर वर्जन ही डिस्क ब्रेक के साथ तो आपको जो है लगभग ये 60,000 रुपये इसकी प्राइस पड़ेगी एक्स शोरूम। और अगर आप लेते हैं फ्यूल इंजेक्शन वाला वेरिएंट तो आपको जो है 62,700 रुपये देने पड़ेंगे एक्स शोरूम। बाकी इसके ऊपर जो है टैक्स वगैरह और जो भी चार्जेस वगैरह होंगे वो सब जो है इसके अंदर जोड़ के तो समझ लो कि 15-20 हज़ार रुपये एक्स्ट्रा और लग ही सकते हैं। अब वो अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग टैक्स के ऊपर डिपेंड करता है। बाकी ये तो इस
स्कूटर के बारे में पूछे जाने वाले 10 मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन। तो मुझे उम्मीद है कि आपको जो आपके क्वेश्चन के आंसर मिल गए होंगे। अगर आप ये स्कूटर लेना चाहते हैं, अगर कोई और क्वेश्चन इसी स्कूटर से रिलेटेड, तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो होगी पसंद। अगर वीडियो पसंद आया तो भैया कर देना वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को कर देना सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब करके बेल के बटन को जरूर दबा देना, ताकि मैं जैसे ही कोई भी नई वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलो दोस्तों, गुड बाय।